नमस्ते दर्शकों, आप सभी का YouTube चैनल में स्वागत है। तो दर्शकों, आई होप सब लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोपहर का समय हो चुका है और देखिए ऊपर से तो बड़ा बारिश आ रही मुंबई में, और बारिश आ रही तो फिर ऐसे तो शांत बैठ नहीं सकते। तो सोचा ये इसका जो है, इसको बोलते हैं हर्बल पे, दिव्य हर्बल पे। प्राकृतिक रूप से ऊर्जा बढ़ाने एवं खांसी और जुकाम के लिए लाभदायक। यह है पतंजलि का हर्बल पे, बहुत ही टेस्टी है। तो देखिए, ये बारिश आ रही है और बारिश के समय में जो है मैं ले रहा हूँ इसका आनंद। तो दोस्तों, आप लोग भी जो है पतंजलि के शॉप में जाइए और जो है हर्बल पे लीजिए और अपने फैमिली के साथ मस्त चुस्की मार के इसका आनंद लीजिए। क्योंकि ये जो है आपकी खांसी, बुखार, बहुत सारे अलग अलग प्रॉब्लम है, उससे भी चुटकियों में दूर कर देगा। और साथ में जो है आपको बरसात में जो है ये पीने का आनंद ही कुछ अलग आएगा। तो मैं तो आनंद उठा रहा हूँ, तो आप लोग भी अपने फैमिली के साथ, अपने दोस्त के साथ और जहाँ पे भी आप बैठे हो तो इसका आनंद उठाइए और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और ये ज़रूर पीजिए।